बारबी तू आज मरते मरते बचा, क्योंकि मेरे घर में चूहे इतना ज्यादा हो गए हैं ना, पूरे घर में आतंक मचा रखा है। इन शैतान चूहों ने अभी तक मेरे 10 के ऊपर के बर्ड को बेरहमी से मार दिया है, और आज तो इन लोगों ने हद ही पार कर दी। मेरे बारबी के ऊपर भी इन लोगों ने अटैक कर दिया। बट मेरा लक अच्छा रहा कि बारबी ने चूहे को देख के इमीडिएटली चीख उठा और चूहा डर के मारे भाग गया। तो मैंने इमीडिएटली बारबी को पकड़ा और चूहे ने उसको जहाँ जहाँ पे काटा है मैंने वहाँ पे मेडिसिन लगा दिया। और इसके बाद मैंने इमीडिएटली सबसे पहले रैट पकड़ने वाला ट्रैप ऑर्डर कर दिया, क्योंकि इन शैतान चूहों की वजह से मैं मेरे प्यारे बारबी को खोना नहीं चाहता। क्योंकि बारबी सिर्फ मेरे लिए एक पालतू बर्ड नहीं है, वो मेरे लिए मेरा बच्चा है। तो अगर आप सब लोग भी मेरे इस बच्चे के क्यूट एक्टिविटीज को देखना चाहते हो तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर देना।